बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो आप सब? उम्मीद है सब खैरियत से होंगे। फ्रेंड्स, ये गाड़ी है टोयोटा कोरिल्ला 2010 मॉडल गाड़ी है। गाड़ी के अंदर मसला जो आ रहा है, गाड़ी स्टार्ट हो गए और बंद हो रही है। देखो, जरा सेल्फ करूँ गाड़ी में, गाड़ी स्टार्ट हो गई, ये बंद हो गई। ठीक है, अब इसका फिर दोबारा करता हूँ स्टार्ट में। ठीक है, कस्टमर बोल रहा है सेम टाइम गाड़ी क्रैंक करती है और गाड़ी स्टार्ट भी नहीं होती है, और सम टाइम हो जाती है स्टार्ट दो सेकंड के लिए, तो गाड़ी बंद हो जाती है। ठीक है, इस गाड़ी को मैं स्कैन कर रहा हूँ। देखता हूँ मसला कहाँ शेयर करता हूँ लोगों के साथ। ये गाड़ी 4 सिलेंडर है, आप लोग जानते ही हो। ABCD चारों कोड आ रहे हैं इसमें। ये बार वो करते हैं हम क्लियर, क्योंकि गाड़ी में पहले भी काम हुआ है इसमें, कहीं उसने मुझे बताया है। मैंने गाड़ी स्टार्ट की, बंद हो गई। फिर चेक करते हैं हम इसको एक बार। लीड कोड फॉल्ट, ये सारा कोड इसके अंदर आ गए हैं। तो यानी हमारा जो मसला है वो कोयल में है। आप लोग जानते हैं कोयल की होती है 4 वायर, एक में आता है प्लस, एक में अर्थ, एक में सिग्नल कंप्यूटर का, एक में आउटपुट कोयल का। ठीक है, तो उसमें से कोई ना कोई वोल्टेज आ नहीं रहे, या तो 12 वोल्ट नहीं आ रहे, या अर्थ नहीं आ रहा, या सिग्नल नहीं आ रहा। ठीक है, इन तीन में से कुछ ना कुछ प्रॉब्लम है, या फिर इसका कंप्यूटर ख़राब है। अगर चारों कोड आते हैं ना एक साथ, तो चांस रहता है कंप्यूटर ख़राब होने के। ठीक है, तो इंशाल्लाह मैं देखता हूँ मसला कहाँ शेयर करता हूँ लोग साथ स्टेप बाय स्टेप। गाड़ी है टोयोटा कोरिल्ला, कोड आप लोग देख लो। पेंडिंग बैक, करंट बैक, ये देखो ऐसी कोयल है, शायद किसी ने पहले काम किया हुआ। ठीक है, गाड़ी की चाबी होना है, यहाँ चेक करते हैं। यहाँ आएगा अर्थ आ रहा है। यहाँ इन 2 वायर में कोई से में आएगा सिग्नल, तो यहाँ सिग्नल नहीं आ रहा है। यहाँ आएगा 12 वोल्टेज। तो जो ये वायर है नंबर 3 या नंबर 2 की, इसमें कोई में आता है सिग्नल, इसमें सिग्नल नहीं आ रहा है। आगे चेक कर लेते हैं। अर्थ, ये देखो, यानी 5 वोल्ट नहीं आ रहे यहाँ ECM के, प्लस तो आ रहा है। तो इसका जो मसला है वो ECM के अंदर है। तो इसका इंशाल्लाह हम ECM चेंज करेंगे, फिर आप लोगों को दिखाएंगे। ठीक है, पहले वायर की कंटिन्यूटी चेक करेंगे। वैसे कंटिन्यूटी ओके है जहाँ तक मेरा एक्सपीरियंस है। इसका हम ECM चेंज करेंगे और इंशाल्लाह आप लोग साथ शेयर करेंगे स्टेप बाय स्टेप मसला हल हुआ कि नहीं हुआ। ऐसा मसला जब अगर चारों कोड आता है ना कोड, तो ECM जल्दी ख़राब होता है। समझो कि उसका ECM ही ख़राब है। अगर चारों कोयला कोड आ रहा है, 1-2 का आ रहा है तो मुश्किल नहीं हो जाता है कभी कभी डिफरेंस फॉल्ट में, बट अगर चारों का कोड आ रहा है तो ECM ख़राब होता है। तो मैं चेंज करता हूँ उसका ECM, कोशिश करता हूँ लोगों के साथ। कंप्यूटर है पुराना, मैंने इसमें नया लगा दिया है। अब इसको मैं लिंक लगाते हैं, वो तो आप लोग सब जानते ही है कैसे कैसे लगाते हैं। ये लॉक साइड में पकड़ा हुआ है इसको हमने, इसकी लॉक साइड नीचे है। 1 2 3 4 5 और 1 2 3 4, ये ऐसे यहाँ लिंक लगता है, आप लोग सब जानते ही है। ठीक है, नंबर लॉक साइड नंबर 5, ऊपर नंबर 4 पिन में। ठीक है, चाबी ऑन करते हैं, लाइट सारी बिलिंग करेगी। लाइट बिलिंग कर रही है। 35 मिनट के बाद तुमसे मिलते हैं इंशाल्लाह। गाड़ी का टाइम हो गया है भाई, गाड़ी चाबी करते हैं ऑफ। ठीक है, सिम निकालते हैं। अब सिम निकाल दी हमने, अब करते हैं गाड़ी स्टार्ट इंशाल्लाह। अल्हम्दुलिल्लाह गाड़ी ओके हो गई है। इसका ECM ख़राब था। मैं आप लोगों को एक बात और बता दूं, मैं भी ECM रिपेयरिंग कर सकता हूं, बट मेरे पास इतना टाइम नहीं होता। मैं स्प्रिंग क्या बोलते हैं इसको, वो करूं, रिपेयरिंग करूं इनको ECM को, पर बट आप लोगों को दिखा रहा हूं फिर भी। ठीक है, अगर आप चाहो तो उसको रिपेयरिंग कर सकते हो, मुश्किल नहीं है। ये देख रहे हो यहाँ इस साइड में ये। ठीक है, ये आप चेक करना मल्टीमीटर से, इसकी ख़राब होती है जिसकी वजह से उसमें सिग्नल नहीं होता, ये वाली। ठीक है, ध्यान से देख लो। आप चाहो तो ये चेंज करके इसका ECM रिपेयर कर सकते हो। मैं कर सकता हूँ, पर मेरे पास टाइम नहीं होता, इसलिए मैं चेंज नहीं करता हूँ। तो इसका ECM ख़राब था इंशाल्लाह,
गाड़ी ओके हो गई है। तो इंशाल्लाह से मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह खुदा हाफिज़।